नमस्कार दोस्तों। आज की वीडियो में हम डेल के बोस्टो 2520 मॉडल में एसएसडी अपग्रेड करेंगे। पहले इसको स्टार्ट करके इसका बूट अप टाइम देखते हैं। डेल का 2520 मॉडल ये बहुत पुराना मॉडल है। ये हार्ड डिस्क पे चलाने में बहुत स्लो चलता है। कई एप्लीकेशन को खोलने में 30 से 40 सेकंड भी लग जाते हैं। इसमें हम आज एसएसडी अपग्रेड करेंगे। देखते हैं इसको स्टार्ट होने में कितना टाइम लगता है। इसको कंप्लीट बूट होने में 40 से 50 सेकंड तो लग जाएंगे और कभी कभी 2 मिनट भी लग जाते हैं। देखिए इसको कंप्लीट स्टार्ट होने में 40 से 45 सेकंड लग गए हैं। अब अपन इसके किसी भी ब्राउज़र को ओपन करेंगे और उसका टाइम देखेंगे कितना टाइम लेता है। क्लिक करने के पश्चात क्रोम को स्टार्ट होने में लगभग 25 सेकंड का टाइम ले रहा है। चलिए अब अपन इसमें एसएसडी अपग्रेड करेंगे। इसके लिए हमने एक कैडी व एक सैनडिस्क की 120 GB एसएसडी ली है इसमें लगाने के लिए X10। सबसे पहले बैक स्क्रू ओपन कर लेंगे। बैक स्क्रू निकालने के पश्चात ऊपर साइड से कीबोर्ड को निकालेंगे आराम से। कीबोर्ड निकालने के पश्चात ऊपर के पैनल के सभी कनेक्शन निकालने के बाद टच पैड और पावर का कनेक्शन निकालने के बाद ऊपर का पैनल ओपन करेंगे। ओपन करने के पश्चात इस पैनल को साइड में रख देंगे। देखिए ये अपन ने लैपटॉप खोल लिया है। इसमें अपन अब डीवीडी को निकालेंगे। इसकी जगह कैडी शिफ्ट करेंगे। डीवीडी को आराम से निकाल के साइड में रख देंगे। वह हार्ड डिस्क को निकाल लेंगे। क्योंकि अपन एसएसडी को डायरेक्ट मदरबोर्ड में लगाएंगे तो हार्ड डिस्क की जगह एसएसडी व हार्ड डिस्क को कैडी में डीवीडी के यहाँ स्थान पर लगाएंगे। डीवीडी की जगह ऐसे कैडी को शिफ्ट कर देंगे व उसमें हार्ड डिस्क सेट कर लेंगे। इसे आराम से कैडी में स्क्रू की सहायता से सेट कर लेंगे व एसएसडी को डायरेक्ट मदरबोर्ड में हार्ड डिस्क की जगह लगाएंगे। फर्स्ट बूट में अपन एसएसडी लगाएंगे और डीवीडी की जगह पे हार्ड डिस्क लगा लेंगे। एसएसडी को आराम से सेट करने के पश्चात डीवीडी को अपने डीवीडी रीडर के स्क्रू कैडी में सेट करके व ऊपर का कवर एसएसडी में सेट करने के पश्चात आराम से इसे टाइट करके ये अपना स्क्रू रेडी है। इसके पश्चात डीवीडी का ऊपर का कवर निकाल कर
इसको अपन एक नुकीली या सुई की मदद से बाहर करेंगे। पुश करने से ये बाहर आ जाता है, वह इसको निकाल लेंगे। इसको निकाल कर कैडी में सेट कर लेंगे। इसमें जो हुक है उसको निकाल कर कैडी में सेट करेंगे। देखिए कैडी में इस प्रकार से सेट करने के पश्चात कैडी को हम जिसमें हार्ड डिस्क लगी है वो लैपटॉप में सेट कर लेंगे। वह सेट करने के पश्चात इसका स्क्रू लगा देंगे। चलिए अपना SSD लग गया है। इसके पश्चात हार्ड डिस्क भी कैडी में सेट कर दिया है। अपना ये वर्क कंप्लीट हुआ। इसके पश्चात ऊपर के पैनल को अपन वापस लगा लेंगे। इसको साफ करने के पश्चात और रैम को भी वापस लगा देंगे। रैम और पैनल को लगाने के पश्चात रैम को आराम से सेट कर देंगे और इसके पश्चात पैनल को लगा लेंगे। आराम से बिठाकर साइड व कोने से दबा लेंगे जिससे इसके लॉक लग जाएंगे। पावर का कनेक्शन व टच पैड का कनेक्शन भी कर लें। और ये कनेक्शन करने के पश्चात एक बार अपन लैपटॉप को टेस्ट करेंगे। अपन ने ओपन किया था तो एक बार लैपटॉप को अपन पावर ऑन करके देखेंगे कीबोर्ड व स्क्रू कसने के पहले कि लैपटॉप में अपना पावर आ रहा है कि नहीं आ रहा है। चलिए अपन बैटरी लगाने के बाद इसे ऑन करते हैं। ठीक है, इसमें प्रॉपर पावर आ रहा है। इसको अपन बंद कर देंगे और अब फाइनल कीबोर्ड को सेट करेंगे। बहुत ही आराम से लगाएं। इसके कनेक्शन बहुत ही नाजुक होते हैं और थोड़ी भी इधर उधर लगे तो कीबोर्ड सही से वर्क नहीं करेगा। इसको बहुत सावधानी से सेट करें। आने के पश्चात फाइनली इसे अपन ऑन करते हैं तो ये बूट डिवाइस में आएगा। तो इसे बूट करने के पश्चात इसमें फॉर्मेट करने के पश्चात विंडो 10 इंस्टॉलेशन के बाद इसमें बूटेबल पेन ड्राइव की सहायता से इसे अपन फॉर्मेट करेंगे। चलिए फॉर्मेट होने के पश्चात अब देखते हैं इसका बूटअप टाइम कितना हो गया है।
देखिए SSD अपग्रेड करने के पश्चात अब इसका बूटअप टाइम मात्र 15 सेकंड। ये 15 सेकंड में अब स्टार्ट होने लगा है। चलिए आज हमने डेल के बोस्ट्रो 2520 में SSD अपग्रेड की, वह जिसका बूटअप टाइम 45 से सीधा 15 सेकंड हो गया। इसी तरह हम अपने पुराने लैपटॉप में SSD अपग्रेड कर सकते हैं। धन्यवाद।